मुल्क भर के सेलफोन सारिफीन को इमरजेंसी अलर्ट मैसेज। तेलंगाना के वजीर तारक रामाराव मैसेज से चौंक गए। आज जुमेरात के दिन सुबह से ही मरकजी हुकूमत ने मुल्क के तमाम हिस्सों में लोगों के सेलफोन्स पर इमरजेंसी अलर्ट पैगामात भेजा, जिसकी वजह से सेलफोन सारिफीन उलझन का शिकार हैं, क्योंकि वो नहीं जानते कि इन्हें इस तरह का अलार्म वाला मैसेज क्यों मौसूल हो रहा है। बाद सारिफीन को 2-3 मरतबा इस तरह के मैसेज मौसूल हुए। ताहम बताया जाता है कि ये इमरजेंसी अलर्ट मैसेज मरकजी हुकूमत की जानिब से भेजा जा रहा है। जब मुल्क में किसी किस्म की आफत आती हैं तो लोगों को ख़बरदार करने के लिए ये भेजा जाएगा, और आज तजुर्बे के लिए मुल्क भर के सेलफोन सारिफीन को ये इमरजेंसी अलर्ट मैसेज भेजा गया। इसी दौरान तेलंगाना के वजीर तारक रामाराव के सेलफोन पर भी ये मैसेज इस वक्त मौसूल हुआ जब वो एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। इनके सेलफोन पर इमरजेंसी अलर्ट का ये सायरन बजने लगा। वजीर मौसूफ अचानक इससे चौंक गए और मुंतजिमीन से पूछा कि ये क्या है, फायर अलार्म क्या है, जिस पर मुंतजिमीन ने मरकजी हुकूमत के इमरजेंसी अलर्ट मैसेज के बारे में बताया तो इन्होंने इत्मीनान की सांस ली और मीटिंग जारी रखी। Not quote from science, but I can quote from all the information that is there a fire alarm or should we wake it? What do you mean? No, it's a fire alarm. I think we should go. Speaker hai na? Okay. This is a closed auditorium, so good luck, guys. All I'm saying is, see, I'm worried because we need to also figure out a strategy. दारुसलाम बैंक रियासत तेलंगाना का मुस्तहकम बैंक जो गुज़िश्ता 35 साल से आवाम की खिदमत में मसरूफ़ है, जहां तमाम तर मॉडर्न बैंकिंग सहूलियत दस्तयाब है।